आज हम लोग पढ़ेंगे इंग्लिश। और इंग्लिश में क्या यू का साउंड और फ्रेंड्स। अगर आपने वो और फ्रेंड्स में आपको एक और बात बोल देती हूँ, हमने A to C सारे साउंड्स कंप्लीट कर दिया। और फ्रेंड्स अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी होंगी तो देख लेना होगी फ्रेंड्स। देन चलिए स्टार्ट करते हैं। देन लेट्स स्टार्ट। एक तो यू का क्या साउंड देते हैं अ, छोटा उ, और बिग ऊ साउंड एंड यू एंड ई। तो ये सारे साउंड्स होते हैं यू के। और फ्रेंड्स आप तो देख रहे होंगे स्क्रीन पे इधर कुछ एग्जांपल्स दिए। तो चलिए फ्रेंड्स हम इनको अच्छे से रीड करना सीखते हैं। और आप टेंशन मत लीजिए फ्रेंड्स, मैं हूं ना आपको सिखाने के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए स्टार्ट करते हैं। देन लेट्स स्टार्ट। यू आर एन। फ्रेंड्स यू का साउंड क्या है? ये वाला अ है, ये देखिए अ, ये वाला अ। और आर का साउंड र, एन का साउंड न, देन अ र न। अर्न। फ्रेंड्स अर्न मीन्स कलश। ओके फ्रेंड्स, इसको हिंदी में कलश बोलते हैं। और फ्रेंड्स वो एक पॉट जैसा होता है, एक बर्तन होता है। और फ्रेंड्स देखिए इधर भी कलश है, मतलब अर्न। और फ्रेंड्स उसमें हम लोग कुछ भी स्टोर कर सकते हैं। वो मेटल का भी आता है और मिट्टी का भी आता है। ओके फ्रेंड्स, और आप उसमें राइस स्टोर कर सकते हैं, कॉफी स्टोर कर सकते हैं और ग्रेन्स भी स्टोर कर सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए इधर तो ये वाला अर्न है। ओके फ्रेंड्स, देन लेट्स गो नेक्स्ट वर्ड यू टी एस ई टी। फ्रेंड्स यू का साउंड है अ। कौन सा फ्रेंड्स? इधर भी कौन सा अ था? ये वाला अ है इधर, ये वाला वो अ है। और फ्रेंड्स ई का साउंड ब, एस का साउंड स, ई का साउंड ए, टी का साउंड ट, देन अ प स ए ट। अपसेट। फ्रेंड्स अपसेट मींस सैड। देखिए बच्चे कितने सैड है ना। और फ्रेंड्स आप लोग कब सैड होते हैं? जब आपकी मम्मी कभी गुस्सा करती है आपके ऊपर, या तो आपके पापा आपको डांट देते हैं, या तो आपको कोई भी डांट देते तो आप सैड हो जाते हो ना। या तो आपको कुछ नहीं मिलता तो आप सैड हो जाते हो। देखिए बच्ची कितने सैड हो गई है क्योंकि इसको कुछ चाहिए था पर इसके पापा तो दे रहे ही नहीं। क्योंकि फ्रेंड्स इन सब चीजों में पैसा वेस्ट नहीं करना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, तो ये वाला अपसेट है। ओके फ्रेंड्स, देन लेट्स गो नेक्स्ट वर्ड एन यू एम बी। फ्रेंड्स एन का साउंड है न, यू का साउंड है अ। कौन सा अ? ये वाला अ। और फ्रेंड्स एम बी अगर साथ ना जाए फ्रेंड्स उसको साथ में पढ़ते। अगर एम के बाद बी आ जाए तो बी साइलेंट रहता है। और एम का साउंड न, और बी तो साइलेंट है तो हम लोग बी को तो प्रोनाउंस नहीं करेंगे। देन न अ म। नाम। फ्रेंड नाम मींस सुन हो जाना, मतलब सो जाना। और फ्रेंड्स आप सोचोगे हम लोग जो सोते वो वाला सो जाना नहीं है फ्रेंड्स। अगर आप लोग बहुत देर तक बैठ जाते कहीं पे भी तो हमारे पैर सो जाते हैं ना, मतलब आपको थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लगता है ना, गुदगुदी जैसा लगता होगा आपको, है ना। और देखिए आंटी के भी हैंड्स कितने नम हो गए, मतलब सो गए हैं आंटी के हैंड्स, इसलिए देखिए मसाज कर रहे हैं अच्छे से। और फिर हमारे हैंड्स कब नम होता है? जब ना हम अपने हैंड पे आइस रखते तो हमारा हैंड नम नहीं होता क्या? होता है। और अगर आप लोग आइसक्रीम को बाइट करते होंगे तो हम ऐसा लगता है ना आपको कि हमारा पूरा टीथ फ्रोजन हो गया, हमारा टंग फ्रोजन हो गया, है ना फ्रेंड्स। तो ये वाला नम है। ओके फ्रेंड्स, ध्यान रखिए एम के बाद अगर बी आ जाए तो बी साइलेंट रहता है, मतलब हम लोग बी को प्रोनाउंस नहीं करेंगे। ओके फ्रेंड्स, ये वाला नम है। देन लेट्स गो नेक्स्ट वर्ड। फ्रेंड्स ये सारे यू के साउंड हैं। देन
P का साउंड है, I mean P-U-L-L, फ्रेंड्स, P का साउंड है P, U का साउंड है U, कौन सा U? छोटा U, देखिए ये छोटा U, और L का साउंड L, then P-U-L, पुल, फ्रेंड्स, पुल मतलब खींचना। देखिए इधर कितने मतलब कितने सारे फिश इधर, फिश के नेट को देखिए कैसे खींच रहे हैं ना, ऐसे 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 ऐसे, देखिए। तो ये वाला पुल है फ्रेंड्स, पुल मतलब खींचना, किसी चीज को खींचना, ओके फ्रेंड्स। तो ये वाला पुल है। देन लेट्स गो टू नेक्स्ट वर्ड, P-U-S-H, फ्रेंड्स, P का साउंड है P, U का साउंड इधर भी U है, ये छोटा U। SH को फ्रेंड्स साथ में श पढ़ते हैं। देन पुश, पुश, फ्रेंड्स पुश मतलब धक्का देना। देखिए इधर कितने सारे लोग कार को धक्का दे रहे, क्योंकि कार तो खराब हो गई है इसलिए धक्का दे रहे। देखिए मतलब पुश कर रहे हैं, पुश करने में क्या बोलते हैं, धक्का देना, ओके फ्रेंड्स। देखिए ये लोग इस कार को कितना धक्का दे रहे हैं ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये वाला पुश है, ओके फ्रेंड्स। देन लेट्स गो नेक्स्ट वर्ड, G-L-U-E, फ्रेंड्स, G का साउंड है G, L का साउंड है L, U-E को फ्रेंड्स इधर साथ में पढ़ते हैं। U-E का तो साउंड क्या होता है, उसको साथ में पढ़ते हैं। मैंने ये बात फ्रेंड्स बहुत सारे वीडियोस में बताया। U-E को साथ में पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, U पढ़ते हैं, ओके फ्रेंड्स। देन G-L-U, glue, फ्रेंड्स, glue मतलब गम, जिससे आप लोग पेपर चिपकाते हैं ना, क्राफ्टिंग करते हैं। देखिए इधर ग्लू है ना, मतलब गम। मैं आपको फिर भी ग्लू दिखा देती हूँ, देखिए ग्लू है ना, ये देखिए स्माइल वाला, ठीक है। तो ये ग्लू है, देखिए, जिससे आप लोग क्राफ्टिंग करते हैं, पेपर चिपकाते होंगे ना, ग्लू मतलब गम। तो ये वाला ग्लू है फ्रेंड्स। देन लेट्स गो नेक्स्ट वर्ड, F-L-U-T-E, फ्रेंड्स, F का साउंड है F, L का साउंड है L, और U का साउंड है U। कौन सा U फ्रेंड्स, ये बड़ा वाला U मींस बिग U साउंड। और फ्रेंड्स मैं आपको बताना भूल गई थी, इधर भी बिग लॉन्ग U साउंड है, ओके फ्रेंड्स। देन T का साउंड T, और ई तो लास्ट में टी का साउंड होगा कि नहीं बताइए, ई का तो कोई साउंड नहीं होगा। देन एल को साथ में पढ़ेंगे फ्रेंड्स, फ्लूट, फ्रेंड्स फ्लूट मतलब देखिए इधर आंटी फ्लूट बजा रही है। फ्लूट मतलब बांसुरी, जो कृष्णा जी के पास होता है ना, बांसुरी मतलब फ्लूट। देखिए ये आंटी भी फ्लूट बजा रही है ना, मतलब बांसुरी बजा रही है। आप ऐसे याद रखिए कि कृष्णा जी के पास भी तो बांसुरी होता है, मतलब फ्लूट होता है, ओके फ्रेंड्स। तो ये वाला फ्लूट है। देन लेट्स गो टू नेक्स्ट वर्ड, U-S-E, फ्रेंड्स इधर यू का क्या साउंड है, यू है ये वाला। कौन सा, ये वाला यू है। एस का साउंड स, ई तो लास्ट में टी का तो कोई साउंड नहीं होगा। देन यू, और फ्रेंड्स ये देखिए अंकल टैबलेट को यूज कर रहे हैं। फ्रेंड्स हमें ऐसे गेम खेलने के लिए यूज नहीं करना चाहिए टैबलेट, हमें मिसयूज नहीं करना चाहिए, मतलब गलत काम के लिए हमें टैबलेट यूज नहीं करना चाहिए, अच्छे काम के लिए यूज करना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। या तो आपके ऑनलाइन क्लासेस होते होंगे तो उसके लिए यूज कर सकते हैं आप, पर मिसयूज नहीं करते, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये वाला यूज है। देन लेट्स गो टू नेक्स्ट वर्ड, B-U-S-Y, फ्रेंड्स, B का साउंड है ब, U का साउंड इधर ई है। कौन सा ई फ्रेंड्स, छोटा ई। S का साउंड Z, और Y का साउंड है ई। देन ब, ई, ज, ई, बिजी। फ्रेंड्स बिजी मीन्स अगर आपके पास बहुत सारे काम होते हैं, जैसे कि एग्जाम टाइम में बहुत आपको काम होता है ना, मतलब बहुत पढ़ाई करना होता है ना, तो आप लोग बहुत बिजी रहते हैं। और आपके मम्मा पापा भी देखा है ना कितने बिजी रहते हैं, आपके पापा ऑफिस जाते हैं तो बिजी रहते हैं, और आपका मम्मा किचन में काम करती है तो बहुत बिजी रहती है ना।
और फ्रेंड्स हम भी तो एग्जाम टाइम में बिजी रहते हैं ना। तो फ्रेंड्स ये वाला बिजी है। और फ्रेंड्स अभी हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय।